कहाँ है आरू? आरू कहाँ है आरू? ओए आरू गिर गया पापा। पापा आरू गिर गया। बिस्तर में गाड़ी के साथ सोएगा? हैं? ओए पापा आरू गिर गया। ओए झूठी मोटी एक्टिंग कर रहा है। आरू गिर गया पापा। गाड़ी चलाओ ना। हाँ हेलो। ओए पापा गिर गया। पापा आरू गिर गया। कहाँ गिरा? कहाँ गिरा? दोबारा से गिर के बताओ। दोबारा से गिर के बताओ। मारता है गाड़ी को? क्यों? ओए क्यों पिटाई कर रहा है गाड़ी की? ओ आरू को मारी? आरू को लगाया इसने गाड़ी ने? अच्छा तब कर रहा है पिटाई। ओए गुच्छा निकाल दिए गाड़ी पे। हैं? क्या बोल रहा है? गाड़ी को डांट रहा है? क्यों? अच्छा रो रही है? कैसे रोती है आरू की गाड़ी? है? ओए पिटाई मत करो, रोएगी गाड़ी। आरू की गाड़ी रोने लगेगी। रोएगी आरू की गाड़ी। ओए आरू तो बड़ा खराब है। पापा। हाँ जी। हाँ दुखी। पापा। अच्छा आरू गाड़ी कैसे चलाता है? कैसे कैसे बताओ ना, एक्शन करके बताओ। हैं? अच्छा आरू पापा की गाड़ी कैसे चलाता है?